दोस्तों हमारे पास एक टीवीएस अपाची RTR 160 है जो BS6 में है। इसका इंजन में साउंड कुछ अलग ही आ रहा है। तो क्या चीज़ का साउंड है उसे हम देखते हैं थोड़ा सा। उससे पहले आप लोग को स्टार्ट करके दिखा देंगे। और देखिएगा यहाँ BS6 है। इंजन चेक इंजन लाइट का सिंबल यहाँ पर दिख रहा है ABS का, और साथ ही साथ यहाँ सर्विस इंडिकेटर जल रहा है। तो चलिए हम इसे स्टार्ट करके आप लोग को दिखाते हैं। इसके लिए सेल्फ प्रेस करेंगे। गाड़ी हमारा स्टार्ट हो गया है। आप लोग को साउंड सुनाई दिया होगा कि क्या चीज़ का साउंड है। तो चलिए देखते हैं इसे खोल के। टाइमिंग चेन का साउंड है या इंजन के अंदर से साउंड आ रहा है, इसे हम देखते हैं खोल के। तो वीडियो में बने रहिए। हमने गाड़ी का सारा चीज़ को खोल लिया है। टंकी वगैरह आप देख सकते हैं, सारा चीज़ को उतार दिए हैं। और इधर साथ ही साथ टाइफिट कवर को भी खोले हुए हैं। रोकर वगैरह खुल गया है। और यहाँ हमने टाइमिंग चेन को चेक करने का कोशिश किया, लेकिन टाइमिंग चेन मुझे सही लग रहा है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद मैंने इधर मैग्नेट साइड को भी खोल दिया है, मैग्नेट कॉइल को खोल लिया है। और जब मैं यहाँ से चेक कर रहा हूँ, ये जो वन वे है, इसे जब चेक कर रहे हैं इस तरह से प्ले को इसका चेक कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा प्ले बता रहा है। मुझे लगता है आवाज़ इसी से है, क्योंकि पिस्टन या क्रैंक का आवाज़ नहीं लग रहा है। और मुझे लग रहा था कि टाइमिंग चेन का आवाज़ होगा, लेकिन टाइमिंग चेन का भी आवाज़ नहीं है। लेकिन यहाँ पर इसका वन वे बहुत ज़्यादा प्ले हो जा रहा है, इसीलिए इसे ही हम चेक करेंगे खोल के। सबसे पहले हम इसे खोल लेंगे, उसके बाद चेक करेंगे क्या होता है, क्या दागी वगी आ गया है या वन वे पूरी तरह से ख़राब हो गया है, क्या हुआ है। इसका वायरिंग वगैरह को चेक करेंगे और वन वे को हम चेंज करके देखेंगे। उसके बाद भी अगर आवाज़ आएगा तब जाकर हम कहीं क्रैंक में या ब्लॉक पिस्टन में जाएंगे, उसे खोलेंगे और चेक करेंगे। तो चलिए हम इसे खोल लेते हैं। इसे खोलने के लिए 17 नंबर की टी लगेगा, और यहाँ पर हम इसे पकड़ेंगे। जो मैग्नेट कूलर रहता है, ये जो कैंची है, इससे हम रिपीट करेंगे। और साथ ही साथ इसमें मैग्नेट को खींच के उतारने के लिए इस तरह का मैग्नेट कूलर आता है जो स्टार सिटी का है। स्टार सिटी का मैग्नेट कूलर से ये खुल जाएगा। चलिए हम इसे खोल लेते हैं, उसके बाद आगे आप लोग को दिखाते हैं कि इसका वन वे का क्या कंडीशन है, क्या हुआ है, इसलिए इस तरह का आवाज़ आ रहा है। तो मैंने इसका सारा चीज़ को खोल लिया। टाइमिंग चेन चेक करने के लिए भी मैंने यहाँ से देख लिया है। टेंशनर को खोला तो देखिए बहुत कम गैप आ रहा है, और इधर भी देखेंगे तो बहुत ज़्यादा सट जा रहा है। इसीलिए चलिए हम इसका टाइमिंग चेन और वन वे को हम चेंज करेंगे। उसके बाद में गाड़ी को स्टार्ट करके देखेंगे। उसके बाद आगे हम देखेंगे कि मुझे लग रहा है यहीं से आवाज़ आ रहा है। अगर आप लोग को आवाज़ कहीं और से लग रहा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कहाँ से आवाज़ आ रहा है, आपका गैस क्या होता है। तो हमने सामान को लेके आ गया है, आप लोग देख सकते हैं। ये हुआ वन वे, और इसका प्राइस की अगर बात करेंगे तो 1025। और टाइमिंग चेन, ये रहा टाइमिंग चेन। और इसका प्राइस की बात करें तो 498 रुपये। और साथ ही साथ इसका पैकिंग को मैंने लेके लाया हुआ है, जिसका दाम है 82 रुपये जोड़ा गया। तो चलिए हम इन सबको फिट कर लेंगे, और किस तरह से फिट करना होगा इसे मैं आप लोग को बताऊँगा। सबसे पहले हम टाइमिंग चेन को फिटिंग करेंगे। इसका टाइमिंग चेन को हम किस तरह से फिट करते हैं ऐसा गाड़ियों में, चलिए हम बताते हैं आपको। दोस्तों टाइमिंग चेन को फिट करने के लिए हमने इस तरह से इसमें एक तार को फंसाया है, आप लोग देख सकते हैं। इस तरह से फंसा लेना, उसके बाद साधारणतः यहाँ से नीचे उतार देना है। नीचे उतर जाएगा, आप लोग देख रहे हैं नीचे उतर गया है। और नीचे उतरने के बाद में हम यहाँ से इसे इस तरह से फंसा लेंगे। और इस तरह से फंसाने के बाद में यहाँ जो टिप है, टिप में इसे हमें घुसा देना होगा, और हमारा टाइमिंग चेन लग जाएगा। ये हमारा लग गया है। अब ऊपर से हम टाइमिंग को मिलाएंगे। टाइमिंग के लिए ये जो यहाँ पर दागे दिख रहा है, ये इसके सिर में देखना होगा। इसमें मिलता है यहाँ पर इस तरह से,
तो चलिए हम टाइमिंग को मिला लेंगे, सारा चीज़ को फिट कर लेंगे, टाइमिंग को मिला लेंगे। उसके बाद आप लोग को दिखाएंगे किस तरह से मिलाना होगा। इजीली है, कोई दिक्कत नहीं, देख लीजिएगा, समझ जाइएगा। इससे पहले मैं आप लोग को वन वे के बारे में बता देता हूँ कि वन वे किस तरह से खोलना है, किस तरह से फिट करना है। वन वे हमारा इस तरह से रहता है, ये बीच का पोर्शन जो है वायरिंग का पोर्शन है, और ये साइड वाला एरिया, और पुराना भी आप लोग को दिखा देंगे। पुराना हमारा ये वाला है, यहाँ पर जो दिख रहा है ये 3 गो बोल्ट लगता है, इसमें बोल्ट को हम फंसाएंगे लंकी बोल्ट को और टाइट करेंगे। कि यहाँ से ये जो मैग्नेट है, मैग्नेट में हमारा इस तरह से फिट होगा। ये जो उभरा हुआ पोर्शन है ये बाहर की ओर रहेगा, और प्लेन पोर्शन ये नीचे की ओर रहेगा इस तरह से, और अंदर से हमारा ये लंकी लग जाएगा इस साइड से। चलिए हम इसे टाइट कर लेते हैं और हम आप लोग को लगा के दिखाएंगे। गाड़ी आवाज़ कर ही रहा है या आवाज़ इसका ख़त्म हो जा रहा है, सारा चीज़ को आप लोग को लाइव प्रूफ दिखाएंगे। तो हमने सारा चीज़ को फिट कर दिया है, आप लोग देख सकते हैं। टंकी भी लगा लिए हैं, और जितना भी खोले हुए तो सब चीज़ को फिट कर दिए हैं, टाइमिंग भी अच्छा से मिला लिए हैं, सारा चीज़ को फिट कर दिए हैं। अब चलिए हम स्टार्ट करके देखते हैं क्या तभी जैसा आवाज़ कर रहा है या आवाज़ में कुछ चेंजेस हुआ है, देखते हैं। अब चाबी ऑन कर दिए हैं, और साथ ही साथ यहाँ पर से एक सर्विस लाइट जल रहा है या बंद नहीं हो रहा है। चलिए हम स्टार्ट करके दिखा दे रहे हैं। सर्विस लाइट बिलिंग कर ही रहा है। हाल ही में मोबिल चेंज किया गया था, लेकिन कोई मैकेनिक ने सर्विस लाइट को रिमूव नहीं किया, फिर हम रिमूव करेंगे। चलिए इसका आवाज़ हम सुनते हैं एक बार। दोस्तों आपने आवाज़ सुन लिया होगा किस तरह से आवाज़ कर रहा है, पहले से बहुत अंतर है आवाज़ में। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोग को समझ में आ गया होगा क्या चीज़ का आवाज़ था, और समझ में नहीं आया होगा तो मैं आप लोग को बता देता हूँ कि इसमें टाइमिंग चेन का आवाज़ था। टाइमिंग चेन और वन वे थोड़ा सा बहुत आवाज़ कर रहा था, वन वे से कड़कड़ाहट की आवाज़ कर रहा था, और टाइमिंग चेन का ज़्यादा आवाज़ था। तो मैंने दोनों ही चीज़ को चेंज कर दिया, अभी आवाज़ स्मूथ हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें थोड़ा सा आवाज़ बच गया है, जो पिस्टन का आवाज़ आ रहा है, तो पिस्टन का आवाज़ को आज क्लियर नहीं करेंगे, दूसरा दिन इसका काम करेंगे। कस्टमर का कहना है कि कुछ दिन हम चला लेंगे। तो चलिए, आप लोग का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आप लोग का सपोर्ट के बिना मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद।